हेलो, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग सब? अभी हम लोग शोंगो लेक के टॉप व्यू पॉइंट पे यहाँ का व्यू देख रहे होगा। ये अभी रोपवे के रोपवे का ये व्यू है। यहाँ पर आपको बहुत अच्छे नेचुरल व्यू दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप लोग को सब कुछ दिखाई देगा। यहाँ पे शोंगो लेक का थोड़ा ऊपर ये आपको माउंटेनिंग व्यू है। इसमें तब आपको कंचनजंगा, सिनाचू और काब्रू, साउथ काब्रू, नॉर्थ काब्रू सब कुछ देखा देगा। यहाँ पे आके घूम सकते हैं। थैंक यू।